नमस्कार, मैं रामकृष्ण वर्मा। आज आपके लिए एक छोटा सा वीडियो जो है, ये गाड़ी 220 है, पल्सर 220 गाड़ी है, जैसा कि आप देख सकते हैं वहाँ है। और ये गाड़ी किस वजह से इधर आई, ये गाड़ी में जो है ना नॉकिंग साउंड था और टाइमिंग चेंज जाके था और सेल्फ मारे तो एक आवाज़ आ रहा था, जैसा कि रूलर्स एकदम जाम थे इसके, मैं आपको बताता हूँ। तो मैं इसके लिए ना ये गाड़ी को हेड ओपन करने के लिए इंजन पूरा बाहर निकालना पड़ा है। और आप समझ सकते हैं 220 में विदाउट इंजन डाउन और ये हेड नहीं खोल सकते और 150 में खोल ले सकते। तो ये गाड़ी के इसके लिए मैं जो है ना इंजन को बाहर निकाल के जो है ना ये एयर डिकार्बनाइजिंग करा। एयर डिकार्बनाइजिंग बोल तो कुछ नहीं, ये पूरा कार्बन पूरा निकाल देना और जो है ना यहाँ से भी पूरा कार्बन में निकाल दिया। मेरे को ड्रिल मशीन से आप समझ सकते हैं, ड्रिल मशीन से ये टूल से मैं जो है ना पूरा यहाँ का फिरा के मीन पूरा कार्बन निकाल दिया यहाँ से और इसको पूरा क्लीन कर लिया। करे बाद मैं देखा तो जो है ना वॉल्स के अंदर में फेसिंग सही नहीं था, वो वॉल फेसिंग भी मेरे को नहीं हो गया। जैसा कि आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट फेसिंग है अभी दोनों वॉल्स। अब मैं वॉल्स ऑलरेडी फेसिंग करा, अब मैं फिटिंग के टाइम है तो आपको जो बता रहा हूँ। अब यहाँ फेस टू फेस पूरा मिला है, जैसा कि आप समझ सकते। छोटा सा फेसिंग बोले तो क्या है, फेसिंग बोले तो ये जो सिटिंग होता वॉल, इधर ये जो वॉल है, ये जो वॉल ये आउटलेट वॉल है, ये सब फंक्शन होता जैसा गाड़ी स्टार्ट हो के जैसा आरपीएम मीन जब भी स्टार्ट होता फायर होता एग्जॉस्ट आउटसाइड निकालने के लिए खुलता है। तो ये फंक्शन होता है, जैसा कि जब ऐसा फंक्शन होता ये गाड़ी 40,000 किलोमीटर चली सो है। तो आप समझ सकते कितने हज़ार लाख, आप समझ सकते उतने टाइम इन्हें हिट हुआ इसके ऊपर आगे ये फंक्शन में। दैट टाइम ये क्या होता है, डिक्स आया थे, पूरे गड़े आया थे फेसिंग पे। अभी आपने क्या करना रहता, अभी ये पुराने वाला है, मैं नवा भी वाल नहीं डाला। यहाँ का फेसिंग मैं थोड़ा थोड़ा कम करा। वो कैसा इमरी रहता, जैसा कि मेरे कहने इमरी है, ये इमरी ले लेके ये वाल के ऊपर लगा के और इसके अंदर फिराते हुए फेसिंग करना पड़ता। वो काम ऑलरेडी मैं कर दिया। अब एकदम तरीके से फेसिंग हो गया तो आप देख सकते ये लाइन पूरा एकदम परफेक्शन रहता, यहाँ से एकदम लाइन परफेक्ट रहता। अगर फेसिंग नहीं हुआ तो यहाँ थोड़े गड़े रहते और फेसिंग यहाँ से यहाँ ओके रहता, यहाँ फेसिंग ओके नहीं होता, मीन यहाँ कनेक्ट नहीं होता, यहाँ पूरा कनेक्ट होके रहता। अभी मैं नहीं थोड़ा, अब जैसा कि इनलेट वाल में प्रॉब्लम था, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम था, यहाँ से यहाँ तक फेसिंग हो रहा था, ये पूरा गड़ा था। उसके लिए इनलेट वाल को मैं बहुत ज़्यादा फेसिंग करना पड़ा, वो मेटल कम करने के लिए। जैसा कि ये है इनलेट वाल है, अब इसको मैं फेसिंग हुए तक इसको वाल ग्रेजिंग करा। वाल ग्रेजिंग बहुत देर करना पड़ा, इसलिए करना पड़ा क्योंकि ये पूरा यहाँ से यहाँ तक गड़ा था। तो गड़ा कवर करने के लिए मैं बहुत देर करने की वजह से एकदम ये फेसिंग मिल गया इसके अंदर। आप देख सकते हैं ये है ये। तो ये काम एक्चुअली आउटसाइड करना पड़ता, जैसा कि आउटसाइड लेथ मशीन पे करना पड़ता। ये काम मैं खुद कर लिया क्योंकि मैं आउटसाइड ज़्यादा कर नहीं देता हूँ। जब मैं देता हूँ तब ये गाइडा गए तो देता हूँ, उतना ज़रूरत नहीं था बाहर देने का। जो मैं काम मैं कर दिया, मीन 100% फेसिंग कर दिया दो साइड। और इस पुराने वाला है, इसको नए ऑयल सील लगाते हुए मैं फिट करूँ। जैसा कि यहाँ ऑयल सील तो फिक्स होते हैं, वॉल ऑयल सील्स, और ये इसके ऊपर ये ना एक कॉलर वॉशर आता। तो अभी आपको वीडियो ये इसलिए मैं बता रहा हूँ, इसके टाइमिंग चेन में बदल रहा हूँ, वॉल ग्रेजिंग हो गए, ये डिकार्बनाइजिंग बोलते हैं, यहाँ का कार्बन पूरा निकल गया और पिछले के ऊपर भी पूरा में कार्बन साफ कर दिया। ये गाड़ी आके 220 है पल्सर, और ये गाड़ी ECM मॉडल का है, सेंसर का है पूरा। पहले आया था मार्केट में, अभी पूरे ECM मॉडल की 4 गाड़ियाँ। तो अभी आगे पूरे हो जाएंगे। जैसा कि आपको उससे पहले कार्बोरेटर का था, अभी जो है ना ये फ्यूल इंजेक्टर की गाड़ी है। पहले पल्सर में आई थी, बीच में बंद हो गई, तो वैसे में पहले की गाड़ी में ये गाड़ी है 220। तो अब जितने भी गाड़ियाँ आ रहे हैं आप समझ सकते पूरे ECM मॉडल के मीन फ्यूल इंजेक्टर की गाड़ियाँ हैं। तो अभी मैं इसको कैसा फिट करता मैं बता रहा हूँ आपको। कुछ नहीं, पहले फिट करते वक्त थोड़ा अच्छा ऑयल अप्लाई कर लेना इधर, बहुत अच्छी तरीके से करते हुए
वाल लगा लेना। अब मैं ऑलरेडी ऑयल सील दोनों इंजेक्ट कर दिया, मीन फिक्स कर दिया। ये जो है ना वाल भी लगा रहा हूँ। वाल लगा तो कल ऑयल सील लगाना, इधर ये पूरा ऑयल लगाते हुए लगाना। अब बहुत से लोग ऐसे डायरेक्ट लगाते, पहले ऑयल यहाँ तक पहुँचने के लिए, या कच्चा पाना पहुँचने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। जब तक ये ऑयल इसको कवर कर लेता, मीन अच्छा फंक्शन में रहता। बहुत से लोग डायरेक्ट लगाते, वैसा ना करो आप। ऑयल लगा के बॉल लगाओ। और सेकंड वॉल भी मैं लगा दूँगा। तो मैं खोलता सो वीडियो नहीं लगाया, मैं खोल के जो भी क्लीन करा सो तो मैं नहीं लगाया इसलिए। अब वीडियो लंबा होता फिटिंग का लगाएंगे। तो लगाने का सिस्टम कुछ नहीं, बड़ा स्प्रिंग लगाना पड़ता। जैसा कि येलो कलर है वो नीचे जाना, अब इसलिए जाना। अब रोल ज़्यादा रहता, वो चीज़ नीचे जाना स्प्रिंग का। इधर भी रोल ज़्यादा आके, इसमें भी कलर है येलो कलर, वो नीचे लगा देना। और इसके ऊपर एक है ना कॉलर वाशर आता है, इसके ऊपर 2 लाक आते हैं। ये चीज़ आप लोग मालूम ऑलरेडी, लाक कॉलर वाशर सब मालूम, जैसा कि मैकेनिक्स पूरे मालूम, मैं थोड़ा बता रहा हूँ। और इसके एक पुलर से अप्लाई करना रहता। अब मैं क्या करता हूँ बोलते, हाथ से दबा के बिठाने के लिए ट्राई करता हूँ, नहीं तो फिर पुलर अप्लाई करता हूँ। पकड़ो जी, कुछ नहीं, लगाने से पहले कुछ कपड़ा नीचे लगा लो। इसलिए लगा लो कि दबा तो कुछ वॉल अंदर प्रेस नहीं होना, वो कपड़ा जो है ना होल्ड करके रखता है उसको। अब मैं जो है ना इसको दबा के बिठाने के लिए ट्राई करूँ। ओके, या तो देख सकते हैं बहुत स्ट्रांग है। तो थोड़ा तक ट्राई करता हूँ मैं। यस, ये बैठ गया। तो थोड़ा दिक्कत होता, एकदम प्रेशर से दबा के इमीडिएटली लॉक फिक्स कर लेना। ज़्यादातर इसको पुलर से बिठाते हैं, क्योंकि डबल स्प्रिंग रहने से बहुत ताकत लगाना पड़ता है इसको। लकीली बैठ गया, ऑलमोस्ट ऑल बैठता, ऐसा कोई नहीं, मगर बैठ गया। अब इसको जो ना लगाने से पहले कॉलर वाशर आता। कॉलर वाशर भी आप देख सकते हैं, कॉलर बोले तो स्प्रिंग सीटिंग के लिए कॉलर है ना, कभी गलती से ऐसा लगा देते, ऐसा नहीं लगाना। तो ये बिठा दिया, आप देख सकते हैं येलो कलर भी नीचे चला गया। और ये ना ये लॉक बैठने का ऊपर का वॉशर है, कॉलर वॉश लॉक्स। तो अब मैं इससे ट्राई करूँगा ये भी वॉल को लगाने के लिए। तो बहुत स्ट्रांग है तो फिर भी मैं ट्राई करूँगा और एक बार। तो ये नहीं बैठ रहा। So no, it's not fixing properly. मेरे को ये ना शॉप के अंदर ले गया के इसके अंदर होल्ड करना पड़ेगा और ऐसा अच्छा पकड़ना। तो आप समझ रहे होंगे ना, 3 जने मिलके लगा रहे इसको। बट ये जो है कभी कभी सताता, बैठ गया। तो ऐसी चीज़ कभी हुआ तो अपना टेंशन में नहीं आना, बहुत अच्छा मजाक कर लेते हुए ठीक करना। तो आप पहला लाख देखे होंगे, बहुत इजी तरीके से बैठ गया।
सेकंड वाला थोड़ा सताया, कोई बात नहीं, ये चीज़ का भी अपन मज़ा लेना। सो आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से फिट हो गया, एकदम नीट। तो नेक्स्ट मैं इसको असेंबल करूँगा, आप देख सकते कैसा करते। तो गाड़ी को मैं टाइमिंग चेन भी बदल दे रहा हूँ और एक पूरा डिकार्बोनाइजिंग कर लिया। मैंने बोर नहीं निकाला, खाली ऊपर का पिस्टन के ऊपर कार्बन साफ करा, हिट के ऊपर का कार्बन साफ करा और वाल ग्रेजिंग करा, वाल एल्सन डाला। अब जैसा कि जैसा नीट दिख रहा है ऐसा धो लिया। आप देख सकते हैं, आप थोड़ा फोकस करो आप। ये जो ना, ये गियर को मैं डिस्कनेक्ट नहीं करा। एक्चुअली बहुत से लोग पूछे मेरे को ये गियर भी कैसा लोडिंग करते और कैसा फिट करना, तो आप लोगों के लिए फिर मैं ये गियर को डिस्कनेक्ट करके मैं बताने वाला हूँ। ये है इसका सिस्टम, ये है ना लोडिंग गियर बोलते और सीजर गियर भी बोलते। तो कुछ नहीं, ये इसका सिस्टम ऐसा रहता, लोड देना इसको। अब लोड क्यों देना बोलते, ये बैलेंसर गियर है, जब क्रैंक जब नीचे आता तो एकदम नीचे लोड नहीं पड़ना बोलते, इसको बैलेंसिंग गियर एक ये। और ये खोले तो आपको और अच्छी तरीके से बता सकते हो, बट आप लोग मैकेनिक है, आप लोगों को मालूम होगा। तो लोड कुछ नहीं, ये दो टीथ इधर से इधर फिराना, इधर से इधर फिराना, दोनों को लोडिंग करना। ऐसा डाल के दबा के रखे तो क्या होता, वाइब्रेशंस नहीं आते, इधर गच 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 आवाज़ नहीं आता। तो लोड डालने का तरीका कुछ नहीं, ये टूल लगा लो। अब ये बेस से देखो, जैसा कि यहाँ से देखना, टूल लगा लिया, ये बेस से एक, ये दो डाल के मैं टूल प्रेस कर दिया अंदर, ओके। और इधर का अपोजिट रहता है, जैसा ये पोजीशन पे लेना, दोनों एक साइड नहीं लेना, एक इधर आया तो और एक इधर जाता। तो जैसा कि ये इधर आया तो ये ओल्ड यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, एक ये दो, उसके बाद ये अंदर प्रेस कर दिया। ये है लोड करना, सीजर गियर लोड ऐसे करते हैं। और फिट करने का तरीका बहुत इजी है, मैं ये पोजीशन पे ले लेते और इसका एक, अब देखो एक डॉट रहता है, इसको डॉट मीन शोरूम से तो डॉट नहीं है, एक्चुअली शोरूम वाले जो भी इसको डिज़ाइन करे उन्होंने यहाँ एक डॉट दिए तो बहुत अच्छा रहता। काले ऐसा लीकेर डाल के देते, उससे कभी लीकेर मिट भी गया तो मैकेनिकों के लिए ज़रा दिक्कत होता। अब मेरा एडवाइस, मेरा रिक्वेस्ट है, आपको यहाँ एक डॉट दिए तो हम तो फिर भी टेक्निकली ये समझ सकते इसको। जिनको काम नवा रहता उन्होंने ज़रा वहाँ दिक्कत होता लोगों को। आप यहाँ एक डॉट दे दिए तो हम सब मैकेनिक खुश होते, वैसे भी हम समझ जा सकते। अब देखो यहाँ लाइन है एक, वो लाइन भी डीप नहीं है, बहुत लाइट है एकदम, और इसमें कालिक बैठ गया तो लाइन पे जाने के चांसेस है। तो वैसे तो इसको दिख रहा ये लाइन और ये लाइन, इधर एक लाइन है, ये लाइन दोनों को मिलाना रहता है सब। और ये लाइन जो दे रहे हैं अच्छा दिए, और थोड़ा डीप दिए तो या कुछ आयरो बता दिए तो भी बहुत इजी रहता मैकेनिक्स के लिए। सो अब देख सकते ना, ये चीज़ को ये सब लोड पे लगाते हुए ये लगाना रहता, इसके ऊपर एक वाशर रहता और शिम वाशर बोलते, वो मैं लगा देता। ये लोडिंग तो क्लच लगा तो लगा ना, आपको इजी दिखता बोल के, ओपन है बोल के मैं लगा रहा हूँ, ये बैठ गया। तो सीजर गियर लोड कैसा करते बताया, और सीजर गियर का मार्क कैसा मिलाते बताया। और फर्दर ये क्लच फिट करते हो मार्क को और फोकस करना रहता अपने को, मैं वो कर दूंगा। अब जैसा कि ये गाड़ी का मैं हेड असेंबल करूँ, वो कैसा करते देखो। तो इसके लिए एकदम ये डॉल पिंस रहते कलर वाले, ये जो ना इंजेक्ट कर लेना इधर बोथ साइड ऐसा, और गैस्केट, हेड की गैस्केट है। अब देखो जैसा कि डॉल पिन जहाँ बैठे वहाँ के होल्स बड़े रहना, ये पोजीशन ऐसा आता, ओके। और एक जो मैं बताऊंगा, कभी ये टाइट बैठ रहा, हाँ, कभी बाई मिस्टेकली गैस्केट
या यस, बैठ रहा थोड़ा हार्ड बैठ रहा, कोई बात नहीं, परफेक्ट बात। कभी मिस्टेकली ये 220 है 180 का गैस किट आया था अपने स्पेयर्स में देने में। जब गैस किट क्या है, ये कॉलर से थोड़ा बाहर आके रहता है, मेन पिस्टन को थोड़ा टच होते रहता है। टच हुए बाद जैसा कि टच होते कि अपन उस पर फोकस करके वो नहीं डालना, भाई मिस्टेकली डाले तो क्या है नॉकिंग साउंड आता, मीन ये पिस्टन आके गैस किट को लगता, किट आवाज़ आता। जब देना बहुत परेशान हो जाते, अरे क्या हो गया, अच्छा था फिर ऐसा क्यों हो गया। तो ऐसा कुछ हो भी गया आप लोगों से तो आप फोकस कर लो गैस किट, भाई मिस्त्री का पंथ कोई गलत आ गया क्या, या डालने से पहले आप देख लिए तो ये दिक्कत नहीं होती। जैसा कि ये गाड़ी का ये पुराना गैस किट है, या नहीं तो आप बोर पे नहीं लगाए तो भी 8 पे लगा के देख लो। और जैसा कि मैं ये लगा रहा हूँ, ये लगाए तो आप देखो पूरा यहाँ जो ना एकदम इक्वल फेसिंग पे आया। थोड़े कभी 180 का गैस किट थोड़ा अंदर आता, जैसा कि ये गैस किट अंदर तक पहुँच गया। जब यह ना यहाँ तक आता पिस्टन, आपको नॉकिंग साउंड आने का चांसेस है और पिस्टन आके यहाँ टच होता है। एहतियात कर लो। तो जो अक्सर ये रिपीट प्रॉब्लम होता, वो प्रॉब्लम इस वजह से होता। थोड़ा एहतियात कर लिए तो अपने को डबल काम नहीं होता। तो मैं लगा दे रहा हूँ हेड, ओके। लगाने से पहले ये बैठ गया, बहुत अच्छी तरीके से बैठ गया, ओके। नेक्स्ट टाइमिंग चेन न्यू डाल दूँगा, जैसा कि नवा है, ये पुराना है, मैं इसको जो है रिप्लेस कर रहा हूँ। अब टाइमिंग चेन कैसा गया 50 ना हो तो एक तो साउंड आए तो 50 के, या नहीं ऐसा चेक कर लेना ये स्क्रू ड्राइवर पर लगा के। अब देखो यहाँ थोड़ा बढ़ गया, ये पोजीशन एग्जैक्ट लगा के देखे तो यहाँ चेक करें तो थोड़ा किसी कदर बहुत थोड़ा में डिफरेंस रहता, वही थोड़ा टाइमिंग चेन लूज में रहता। तो वो एक तरीका है। कभी कोई दूसरी गाड़ी का आया था, जब अपना ये सब चेक कर लेना, अच्छा है पूरा फिट करके डबल खोलने से अच्छा लेंथ चेक कर ले, तो कोई गलत भी आ गया तो आपको मालूम पड़ जाता है छोटा बड़ा है। तो हिसाब से जब आप जो है ना रिप्लेस करके दूसरा ला ले सकते। अब मैं टाइमिंग चेन अप्लाई करूँ ये गाड़ी का 220 बजाज, तो ये जो ना क्रैंक पे बैठ गया, आप देख ये सकते हैं, एक क्रैंक पे बैठ गया बहुत अच्छी तरीके से, ओके। चेन गाइड्स भी बैठे हुए ऑलरेडी। और इसके बाद इसके अंदर है ना कॉलर बुश आता है एक, टाइमिंग चेन लगाते कि ये लगा लेना। और आप देख सकते हो ये पूरा रास्ता आके था गाड़ी में, ये निकल तो बहुत दिक्कत हुआ, मेन इजी नहीं निकला। ये रस्ट इसलिए आता, ये इधर साइड के प्लग करने ज़्यादा कराता, क्योंकि ये पाइप है दोनों के बीच में, यहाँ से पानी जाता, कभी अपन वॉशिंग करे जब जाता या बारिश गिरे जब पानी जाता, वो इसलिए जाता। यहाँ का एडाप्टर सही रहने के वैसे आता, एडाप्टर पूरा फिक्स नहीं होके तो यहाँ से पानी जाके वो पानी यहाँ होल्ड होके रहता, होल्ड होते हुए पूरा यहाँ का मीन पूरा पाइप को रस्ट से फॉर्म कर देता। और जो ना प्लग भी आपको एकदम रस्ट से देता, जैसा कि अब मैं ये एक साइड का प्लग है और एक साइड का प्लग में बताऊँगा। या ये प्लग है, अब देखे ये पूरा रस्ट आ गया। जब क्या होता, यहाँ अर्थिंग आने के चांसेस है, यहाँ का स्पार्क यहाँ मारता, और ये ना थ्रेड के अंदर ये पूरा रस्ट आ गया तो कभी प्लग खोलने में प्रॉब्लम आता। मीन ऐसा नहीं होना, ये आने का वजह सिर्फ कुछ नहीं, यहाँ का एडाप्टर, प्लग का एडाप्टर सही नहीं रहे तो आता। प्लग का एडाप्टर अच्छा नहीं तो आप नवा डाल लीजिए। मीन एडाप्टर के साथ एक रबर आता, वो रबर बैठना, तो वो एक चीज़ इसमें फॉल्ट दिखा, मैं आपको बताया। लगाने से पहले थोड़ा ऑयल अप्लाई कर लो, क्योंकि यहाँ तो ओरिंग्स रहते हैं, ओरिंग्स करने थोड़ा ऑयल लगा लिए तो आपको ये पाइप इजी बैठ जाता। अब ये पाइप इसलिए रहता, ये ट्यून प्लग है गाड़ी, डबल प्लग रहने के वजह से
यहाँ टाइमिंग चेन आता है बीच में, इसके वजह से ये सिस्टम, ये जुगाड़ जो है ना कंपनी वाले ने किए, तो इसके बगैर तो फिट नहीं होता। मीन डिज़ाइन है वैसा, उस वजह से आ गया। तो यहाँ के बोल्ट आता है, बोल्ट लगा देंगे, एलन की बोल्ट आता, वो मैं अप्लाई कर लूँगा। मैं समझ रहा हूँ ये वीडियो बहुत लंबा होता, बट ये इस तरीके से बताए तो आप लोग को थोड़ा इंडिया समझ में आता होगा बोल के मैं ये ना करो। उसके बाद केम शाफ्ट में लगा रहा हूँ। केम शाफ्ट लगाने से पहले मैं तो ऑयल अप्लाई कर रहा हूँ। और कभी भी केम शाफ्ट लगाने से पहले ये बेरिंग को फिरा के देख लो, कभी इसके अंदर बेरिंग में आवाज़ आता, मीन बेरिंग के अंदर ये ना बॉल्स में डॉट्स आके रहते हैं, जब ऐसा फिरा तो कोई रफनेस आता। नया नहीं तो ऐसा होल्ड करके इसको फिराओ, फिराए तो कोई रफनेस है तो आपके हाथ को महसूस होता। अब मेरे को कुछ महसूस नहीं हो रहा, मीन बेरिंग अच्छा है। और यहाँ कभी ये पोजीशन पर रख के फिरा लो, कुछ बेरिंग गया तो आपको रफनेस फील होता, और ऐसा फिराए तो भी रफ आवाज़ आता। तो ये गाड़ी में कुछ आवाज़ से तो नहीं आई, गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं था। आपको कोई गाड़ी में आवाज़ आए तो ऐसा भी आप चेक कर ले सकते। तो इसको मैं टाइमिंग मिला रहा हूँ। टाइमिंग मिलाने का तरीका ईजी है, कोई भी मिला ले सकते हैं, बहुत ईजी है। अब जैसा कि मैं इधर भी ये टाइप का मैं चाह रहा हूँ ताकि डीप लाइन दिया इसी दे दिए तो बहुत ईजी रहता था कोई दूसरे लोगों को। तो ये गाड़ी का देखो आप, ये कैसा मिलाना, मीन ये 100% ऐसे ही बैठता, क्योंकि इसका चाबी का गाला है यहाँ, ये बैठा। अपने को देखना का ये इस पे और इस पे फोकस करना। अब जैसा कि ये एकदम परफेक्ट है ये पोजीशन पे, अब देखेंगे ना ये और ये मिलना, ये मिला तो आपको पिस्टन टॉप पे है सर का। तो ये मैं अभी पिस्टन टॉप पे कर दे के केम शाफ्ट लगा रहा हूँ। केम शाफ्ट कैसा लगाते हैं, बहुत से लोग ये गियर खोल लेते, गियर खोलने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही निकल जाता। और ये लगाने का तरीका बहुत इजी है। अब मैं क्या कर रहा हूँ बोलते हो, देखो इसको ऐसा मोल्ड जैसा नज़दीक दबाते हुए चेन चढ़ा लिया। बहुत से लोग पूरा बिठा के चेन चढ़ाने के लिए ट्राई करते हैं, और रॉन्ग है। वन साइड कर दिया केम शाफ्ट को। अच्छा, करने से पहले मैं चेक कर लूँगा ये टॉप में 100% आया क्या। ये टॉप में है यहाँ से, और ये यहाँ देखिए आप यहाँ टॉप पे नहीं है। टॉप मीन टी पूरा ऊपर रहना, और बोथ लाइन्स मीन दो साइड के लाइना मिले हुए रहना। सो ये थोड़ा और एक साइड फिरना, उसको एज पोजीशन पे लगा लेके फिरा लो। तो बहुत इजी है, कोई भी कर सकते हैं। एक बार जरा फोकस कर लिया तो फिर से मैं चेन को निकाल दे रहा हूँ जगह से, निकालते हुए उसको टॉप में मिलाने वाला हूँ। तो पहले एक बार बिठाए तो मालूम पड़ जाता टॉप आया नहीं, सिर्फ सेकंड टाइम निकाल के इसको 100% सेट करना रहता। मैं निकाल दिया, एक मीनिंग को पीछे फिरा रहा हूँ, ये फिरा दिया, फिर वापस चेन चढ़ा रहा हूँ। तो इट्स वेरी इजी, आप लोग कोई भी कर ले सकते हैं। अब देखो ये 100% टॉप है, मीन टी ऊपर है, और यहाँ का लाइन मिल रहा। ओके, और अच्छी तरीके से बताऊंगा आपको ये। और मैं इसको ये वाशर गाले में बिठा के ये एकदम सिटिंग में दे रहा हूँ, नीचे तक सिट कर दिया। अब मैं यहाँ चेक कर रहा हूँ। अब आप देख सकते हैं टॉप कैसे चेक करना। ये लाइन यहाँ से यहाँ मिलना, जैसा कि अभी मिले हुआ है एकदम परफेक्टली। और ये लाइन, ये और ये लाइन दोनों मिलना। और वो मिलने से पहले ये चेन को दबाते हुए देखना। बहुत से जन चेन को नहीं दबाते, लूज रख के देखे तो थोड़ा डिफेक्ट दिखता। यहाँ दबाओ, मैं इसको दबाते हुए, ये चेन को यहाँ दबाते हुए प्रेस करते हुए, अब देखो यहाँ एकदम परफेक्ट लाइन आया, इधर आ गया, ये टॉप है। टॉप मीन टी है ये पोजीशन पर। तो टॉप का बहुत इजी है, केम शाफ्ट लगाना है तो ये गियर नको निकाल लो कोई भी, इसके साथ ही रहने दो। ऐसे बेंड करके आप राकर को निकाल ले सकते हैं, और लगा तो कभी वही तरीके से बेंड करके पहले चेन चढ़ा लेते हैं, फिर पीछे दबा देना। और
ये लाइन इक्वल मीन ए फेस को मिलना, ए फेसिंग को मिलना, जैसे कि मेरा स्क्रू ड्राइवर है। और टी ऊपर आना, ये टी है, टी मीन टॉप। तो बहुत इजी है टाइमिंग चेन डालने का। ये मिल गया इधर, ये टी गया ऊपर, ये 2 लाइन मिल गया। तो इतना देख ली तो बस है। आप उधर से मैग्नेट से तरीके से भी देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ से ऑलरेडी दिख रहा है। तो बहुत इजी है, ये फिट करना कोई भी कर ले सकते हैं। नेक्स्ट मैं इसकी जगह एक रबर आता, रबर अप्लाई कर लेता हूँ। तो भी ये बॉन्ड है, अन्ना बॉन्ड, बॉन्ड लगा लेते हैं। ये रेडी है, एकदम रेडी है। तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर मैं अन्ना बॉन्ड अप्लाई कर ले रहा हूँ। इसलिए अप्लाई कर लेना है, यहाँ से कुछ गैप्स रहे तो ये ना अन्ना बॉन्ड सूखे बाद एकदम रबर के सर का बन जाता, ऑयल को बाहर आने नहीं देता। तो मैं बहुत अच्छी तरीके से लगा दिया। और अन्ना बॉन्ड को भी ये गालर टू कॉलर, यहाँ गाला रहता है, गाले में मैं बिठा दे रहा हूँ, मीन रबर। तो बहुत अच्छी तरीके से बैठ गया। मैं दबा दिया, या उंगली से प्रेस करते भी जाता, तो ये नको मारो आप, कभी रबर जब जाता। तो उसके बाद मैं अन्ना बॉन्ड बहुत अच्छी तरीके से लगा ले रहा हूँ। यहाँ कहीं भी मिस हो गया, कहीं छूट गया तो ऑयल लीक होता, यानी तो उंगली में लेते हुए आप लगा लो। बहुत से लोग ऐसा लेते हैं, पूरे यहाँ टपके तक लेते हैं, कोई ज़रूरत नहीं, खाली फेसिंग पे लगा लो। इंजन खुला बोल के सबको मालूम होता है, ऐसा लगाते, तो ज़रूरत नहीं है। और बाहर आ गया तो जब कच्चा है जब भी पोंछ दो। ये है, मैं लगा दे रहा हूँ। तो आप देखे होंगे एक साइड का लॉक बहुत इजी बैठ गया, एक साइड का सताया क्या वो ऐसी सता था, उसको ज़रा प्यार से हंसते हुए, टेंशन में नहीं आते हुए करना। बहुत से लोग कभी टेंशन में आते कि लाख उड़ जाता, फिर लाख ढूंढते रहते और वो मिलता नहीं, फिर बाहर जाके लेके आके लगाते, वो कभी डुप्लीकेट मिल जाता। मिलने के वजह से कभी रनिंग में निकलने के चांसेस है लाख। और मैं देखो आप एकदम ये कॉलर का वाशर बैठ गया, ये पूरा रबर बिठा दिया। और ये ना पिस्टन टॉप पे रहे तो क्या, ये दोनों नीचे जाके रहे तो पिस्टन टॉप है, मीन ये एकदम सिटिंग ओके है। इसके पर राकस तो कभी लोड है तो ये एकदम ऊपर है तो एक उठा हुआ रहता, इन ऊपर आके इसको दबा के रहता। अभी लोड पे नहीं है, एकदम वाला बंद है, पिस्टन टॉप पे है। और इसके ऊपर मैं ना 3 बॉन्ड पेस्ट नो अन्ना बॉन्ड लगा दिया। तो यहाँ पे 3 बॉन्ड भी पेस्ट लगा सकते। और लगाने से पहले ये नटा खोल लो और ये फेसिंग को भी बहुत अच्छी तरीके से साफ़ कर लो। इसलिए ये गाड़ी का कभी ऑयल लीक हो तो फिर ये इजी ऊपर से ऊपर नहीं कर सकते, पूरा इंजन डाउन करके करना पड़ता है। और ये जो ना 220 है, 220 में पूरा खोल के करना पड़ता। मैं तो बहुत अच्छी तरीके से वहाँ लगा लिया और भी थोड़ा इधर अप्लाई कर लेता हूँ, क्योंकि एक बार ऑयल लीक हुआ तो फिर इतना खोलना पड़ता अपने को, वो प्रॉब्लम नहीं आने की वजह से मैं अन्ना बॉन्ड अच्छी तरीके से लगा लेता। तो ये कोई भी मैकेनिक को अच्छा यूज़फुल रहेगा ये वीडियो। वैसे सबको मालूम, थोड़े टेक्निक है, ये टेक्निक थोड़ा फॉलो हो गया तो दिक्कत से अपन बच जाते, मीन डबल खोलने से बच जाते। वहाँ तो लगा दिया और ये लगा दूँ। तो ये लगाने का तरीका बहुत इजी है। ये इधर छोटा आता, ये इधर आता, और ये जना मैं अंदर ऐसे ये पोजीशन पे लगा दिया। अच्छा, कभी आप देखो ये कोले या वैसे हिला के देख लेना, कभी रूलर या पिन जाके रहे तो पिले आता, जब बदल दो, या ये साइड में हिला के देखो, जब इसमें नहीं है, परफेक्ट है एकदम। ये साउंड से नहीं आई गाड़ी, केम शाफ्ट का साउंड, राकर का साउंड अलग रहता है, वो प्रॉब्लम से नहीं आने की वजह से इस पर ज़्यादा मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ। कभी साउंड आए तो ये इसके अंदर के रोलर बेरिंग जाके रहता, अब हिलाए तो यहाँ आवाज़ आता, ये दोनों राकर बदल लेना। वैसे यहाँ डिक्का आया, मीन यहाँ का भी लाइन पड़ा तो केम शाफ्ट भी बदल लेना। तो मैं अभी मैं फिक्स कर ले रहा हूँ बहुत अच्छी तरीके से। अब देख लिया ना, ये दोनों फिक्स हो गए, ये भी फिक्स हो गया, ये रबर भी बैठ गया, इसके ऊपर पेस्ट भी बैठ गया, और टाइमिंग चेन और टॉप कैसा रहता है वो भी बता दिया।
Now I am fixing this one very easily, very politely. See, तो ये बैठ गया बहुत अच्छी तरीके से। तो यही है तरीका फिट करने का। और मैं वाशर्स लगा रहा हूँ। और इंजन पूरा डल्ला खोलने से अपने को स्टेट्स निकालने की ज़रूरत नहीं है, अलग निकाल ले सकते हैं। अगर गाड़ी पे खोलना है तो अपने को स्टेट्स भी निकालना पड़ता। और 220 में इजी स्टेट्स के साथ नहीं निकलता, स्टेट 100% बैठे हुआ रहता। बहुत से लोग ट्राई करेंगे कि ये 150 के सर का निकलता होगा बोल के, वैसा नहीं निकलता। इंजन का डल्ला उतारना पड़ता है, गाड़ी को उतार के करना पड़ता है। तो ये जो है ना 220 इसी मॉडल का है, ECO का। इसके तो सेंसर्स रहते हैं, थोड़ा अपन देख के कर लेना। कुछ भी सेंसर डिस्टर्ब हो गया तो कोडिंग करना रहता है, उसको कोडिंग करने प्रॉब्लम होता, फिर आप दिक्कत आता। तो वो एक चीज़ आप देख लो। तो बहुत अच्छी तरीके से बैठ गया ये, आप देख रहे। इसको वाशर्स रहते, वाशर एक गाड़ी के लगाना, कभी मिस हो गया तो दूसरा लगा देते, नहीं लगाना, क्योंकि ये वाशर्स ब्रास के रहते, हीट प्रूफ रहते, ऑयल लेवल होने के लिए। तो चीज़ आप जरा एहतियात कर लो। और जो ना ये लगाने से पहले जैसा कि इसके बोल्ट्स में अलग कवर में डाल लिया, आप लोगों भी ऐसे डाल लिया तो बहुत अच्छी लगेगा। और टाइट करने से पहले ये भी बोल्ट्स लगा लेना, पूरा इंजेक्ट कर लेके तो टाइट करने के बाद और मेन बोल्ट सेट करो, कभी बोल नहीं मिलता, प्रॉब्लम आ जाता है। तो ये बैठ गया बहुत अच्छी तरीके से। अब मैं गन से टाइट कर, और जैसा कि हमेशा मैं बोलता हूँ अपोजिट टाइट कर लेना हर चीज़। तो अपोजिट कैसा रहता है वो बता दो। तो पूरे मैं बोल्ट टाइट कर लिया, जैसा कि ये टाइट करा, इसके अपोजिट ये करो। ऐसा करने से फेसिंग आउट नहीं होता हेड का। और 17 नंबर के बोल्ट से अब उसके ऊपर ज़रा अच्छा प्रेशर डाल सकते हैं। थोड़े जो ना, जैसा कि हीरो होंडा का देखिए आप, इसका साथ साइज़ जो है ना 11 नंबर का रहता है, उसको इतना प्रेशर नहीं डालना, फिर स्ट्रेट टूट कर निकल जाता। तो बोल्ट के हिसाब से प्रेशर डालना रहता, क्योंकि टार्क वाला नहीं होता है गन, टार्क एक पाना रहता है, उससे टार्क नहीं दे सकते इसको। तो टेक्निकली आप समझ सकते हैं, वो इसको नॉलेज है तो वो हिसाब से करो, अदरवाइज आप अपना रिंग पाना लेके यूज़ करो। ओके, तो बहुत अच्छी तरीके से टाइट हो गया ना, इससे ज़्यादा नहीं करना। अब तकरीबन हमारे मैकेनिक भाई लोग भी ये टूल ले रहे, मेरे को भी फ़ोन करके पूछे बहुत से लोग कि ये टूल कहाँ मिलता, कैसा, कितने में। बहुत से लोग मैं बताया, जैसे कि आंध्रा से आया, वैजाग से आया। बहुत से लोग मेरे पूछे, मैं यहाँ से मैंने उसका फ़ोटो भी बताया कितने में इसका प्राइस है। तो बहुत से लोग हमारे मैकेनिक भाई लोग भी अभी ये टूल खरीद रहे, वो सबके लिए बहुत अच्छी बात है, बहुत इजी होता काम। ये टूल रहने से क्या होता, जैसा कि क्लच का बेल्ट खोलना एक्टिवा का, उसको होल्डर ज़रूरी रहता लगाना। ये टूल रहे तो क्लच का होल्डर लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसको खाली गन से, खाली हाथ से पकड़ के गन से खोल ले सकते हैं। सामने वेरिएटर को भी अपने को टूल लगाना रहता है, वेरिएटर को भी होल्डर लगाने की ज़रूरत नहीं है, खाली ये गन से टाइट कर सकते हैं। जैसा कि गाड़ी का मैग्नेट का नट टाइट करना है, तो जब भी अपने को होल्डर लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये गन को खोल देता है, खाली मैग्नेट को हाथ से पकड़ सकते हैं। तो अब पूरे बोल्ट्स भी मैं टाइट कर दिया बहुत अच्छी तरीके से और लगा। अब मैं ये टॉप पे स्टिन और ये पूरा बैठ गया। और यहाँ मैं क्या करूँगा बोल तो वाल चेक करूँगा, क्योंकि ऑलरेडी जो है ना इसके अंदर मैं वाल ग्रेजिंग करा तो थोड़ा सेटिंग आउट होता। अब मैं क्या सेटिंग आउट हुआ, क्या प्रॉब्लम है। अब मैं वाल करने से पहले मैं साइड प्ले चेक करूँ, पहले साइड प्ले है, सेंटर प्ले चेक करूँ, सेंटर प्ले नहीं है, बहुत कम है जितना रहना था। अब यहाँ साइड प्ले नहीं है, सेंटर प्ले भी नहीं है, क्योंकि यहाँ अपन जो है ना
इनलेट वाल बहुत ज़्यादा घसना पड़ा, इसलिए घसना पड़ा, एक साइड गड़ा था, गड़े के वजह से ग्राइंडिंग ज़्यादा करना पड़ा। तो जब अब वाल क्या हो गया, ऊपर तक चढ़ गया, चढ़ने से या टाइट हो गया, तो इसको थोड़ा लूज़ कर लेना रहता। अब अपन जो ना, मैं इसको थोड़ा लूज़ करता हूँ, मैं समझ गया हो गया ना, वाल घसने के वजह से ऊपर आ गया, ऊपर आने की वजह से टाइट हो गया। पहले का सेटिंग था ये गाड़ी के साथ आया, सो मैं इसको एक थ्रेड यहाँ तक अब लूज़ करा, लूज़ करके इसको जो ना लॉकिंग करो। तो कभी वाल ग्रेजिंग करे या फिर सेटिंग आउट होता, फिर से आपको सेटिंग करना रहता है इसको। ये तो सेटिंग कुछ नहीं, बहुत इजी है। साइड प्ले रहना और सेंटर प्ले भी बहुत, किसी खदर रहना, किसी खदर मीन आप न्यूज़पेपर गए तो रहना, सिंगल इधर से डबल न्यूज़पेपर गए तो रहना, जैसा कि फोल्ड करे बाद न्यूज़पेपर हमको करते करते आदत है, क्योंकि कल यहाँ का साइड प्ले देख के पहचान लेते। मीन मैं तो ऐसे ही करता हूँ, बहुत से लोग गेज लगा के भी करते हैं, एक्चुअली सिस्टम वो है गेज कर लगा के करते। तो साइड प्ले है, सेंटर प्ले भी बहुत थोड़ा है, इसके अंदर भी साइड प्ले है, सेंटर प्ले बहुत थोड़ा है। इसको थोड़ा बढ़ा तो इसलिए ये आउटलेट वाल पूरा फायर होके एकदम गर्म, यहाँ का फायर निकलता और फायर करने आउटलेट वाल रहता, ईट से वाल खुल के जना रनिंग में गैप कम हो जाता एकदम। तो उसको इसलिए प्ले ज़्यादा रखना पड़ता। 0.6 यहाँ लगाए तो 0.5 गेज का यहाँ लगाना पड़ता, मीन एक तो थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ता। तो बहुत इजी है, आप सब लोग कर सकते हैं। ये देखो, मैं थोड़ा सेंटर प्ले भी लगाया, साइड प्ले भी लगाया, यहाँ खाली साइड प्ले लगाया, सेंटर प्ले बहुत थोड़ा लगाया, रनिंग में ये इक्वल होता। ओके, तो यही तरीका है फिट करने का, आप सब कर सकते हैं। ऑलरेडी आप लोगों को मालूम है, थोड़े टेक्निक्स मेरे कुछ काम में है, तो आपके लिए कुछ काम में आते होंगे बोल के मैं डाला। मैं भी आप लोगों को मालूम है सब, जो भी थोड़ा कंफ्यूज है तो मेरा वीडियो देख लेके कर लो। तो ये ओरिंग्स है, ओरिंग्स भी जब भी आप खोले तो एकदम नरम है क्या देख लेना, जैसा कि ये ओरिंग एकदम नरम है, मीन हार्ड नहीं हो गया, आइल लीक नहीं हो रहा। बहुत से ओरिंग हार्ड हो जाते हैं, स्ट्रेचेबल है, मीन इसके अंदर लाइफ है, तो इसलिए मैं इसको नहीं बदल रहा हूँ। थोड़े एकदम हार्ड हो जाते हैं, इसको चुपक के रहते हैं, इसको निकाल के बदल। ओके, ये बैठ जाएगा स्टोन। ये 24 नंबर का टूल बैठता है इसमें। यहाँ तक तो फिक्स हो गया। और एक टेक्निक, एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, ये टेंशनर है। टेंशनर का काम ये है, जैसा चेन लूज होते रहते हो, इसको प्रेस करके इसको टेंशन में लगाता है। अब देखो आप, ये टेंशनर में गैप इतना है, पहले कुछ नहीं था, टाइमिंग चेन डालने से पहले एकदम टच हो गया था, फेस टू फेस आ गया था, मीन उतना लूज था, चेन उतना अंदर तक चले आ रहा था। अभी नवा डालने की वजह से बाहर तक आ गया, इसको यहाँ तक आ। और टेंशनर भी इसका अच्छा नहीं है, मीन गया क्या, इसको चेक करने का तरीका हम मैकेनिक लोग कैसे चेक करते हैं आप देख सकते हैं। अब ये टेंशनर को लेके मैं ऐसा नीचे मारे तो ये दबरा ऐसा मारा तो आई एम फीलिंग इन माई हैंड ये दबरा, तो दबरा तो ये टेंशनर डाल दो। गाली बहुत ईजी है, ऐसा कर रहा था, क्योंकि इन्हें पूरा टेंशन नहीं दे सकता, इन्हें अंदर तक दब जा रहा। तो इन्हें क्या काम करता है, इन्हें काम नॉट वर्किंग, मीन ये ऑलरेडी डैमेज है, तो मैं टेंशनर भी नवा डाल दूंगा। टाइमिंग चेन जब भी बदलते टेंशनर भी बदल दो, बहुत इक्वल चेंज करना अच्छी बात है मेरे लिए। ओके, तो आप अच्छी तरीके से बताऊंगा, मैं समझ रहा हूँ टाइमिंग चेन कैसा डालते और लोडिंग कैसा करते, ये कैसा फिट करते हैं। और एक छोटी चीज़ आपको ये भी बता के वीडियो में रोकूंगा, वो ये है, हम मैं बहुत से लोग ऐसा बोलते लो बेटे, बहुत से लोग यहाँ तक तो खोल लेते, ये भी मिल गया, अब मैं यहाँ लगाया, यहाँ भी डिस्टर्ब हो गया,
बिकॉज मैं काम करता हूँ तो आगे पीछे हट गया। अब मैं ये कैसा मिला के एक बार फाइनली मैं बात बताने वाला हूँ। या एग्जैक्टली ये पोजीशन पे है, तो बहुत इजी है, कोई भी कर ले सकते। ये वीडियो देखे तो आप लोगों को मालूम है, तो आप तो ऐसे भी करते हैं। बहुत इजी है फिट करना। और लगाने से पहले कभी बाई मिस्टेकली गियर रॉड डालना भूल जाते, फिर फिट करने के बाद याद आता वो जरा एहतियात कर लो, अपना गियर रॉड पहले लगा लेना। ओके, ये 220 है, इसकी वजह से इसको जो है ना किक नहीं है, विदाउट किक की है, ओनली सेल्फ की है। गियर रॉड पहले बिठा लेना, बिठा के ये गियर रॉड बिठाने का तरीका आपको मालूम होगा। ये दोनों के बीच में ये रॉड आना, रॉड क्या काम करता है, जब भी अपन गियर नीचे दबाए तो रिटर्न ऊपर लेता, इधर से ऊपर करे तो रिटर्न नीचे करता। इसका काम ये है। इसके अंदर का स्प्रिंग, कभी स्प्रिंग टूट गया तो आप देखे होंगे, गियर डाले तो वहीं पानी लटके हुआ रहता, फिर ऊपर नहीं आता। पिन स्प्रिंग टूटे तो ये प्रॉब्लम आता। जब भी ऐसा प्रॉब्लम आए तो ये सेक्शन खोलना पड़ता, इसके बाद ये बाहर निकलता। तो गाड़ी का गया तो इस तरीके से बदलना। अब मैं मेन बात ये बता रहा हूँ आपको। अब देख सकते ये पिस्टन टॉप पे, तो टॉप में है नहीं मालूम होने के वजह तरीका ये है, ये लाइन और ये लाइन को मिले तो मालूम होता। और उसके बाद आप देखो ये लाइन को ये लाइन मिले हुआ रहना, ये दोनों मिले हुए रहे तो एकदम 100% टाइमिंग है। और बिठाने का तरीका ये है, ये दोनों को मिलाए बाद यहाँ ऑयल पंप का गियर रहता, इसको ऐसा घुमाते हुए इसको भी लाइनिंग में लेना रहता, मीन एक गियर के साथ कनेक्ट होकर रहता। तो बहुत इजी है, कोई भी कर ले सकते। देखो आप थोड़ा इधर हिलाते हुए, थोड़ा इसको हिलाते हुए मैं अंदर बिठा रहा हूँ। अब देखो लाइन 100% पार्ट टू पार्ट जगह पे है, यहाँ का लाइन इधर मिले हुआ है और ये पूरा अंदर तक चला गया। यस, नाउ टोटली चला गया। अब ये लोडिंग गियर को आप डिस्कनेक्ट कर ले सकते हैं। तो एकदम लोड पे है, ये भी बैठ गया, ये सेक्शन भी बैठ गया। तो यहाँ का यहाँ तक तो मैं बताया। ये आगे का वीडियो तो आप लोगों को मालूम ऑलरेडी, मैं क्लच किट कैसा बदलते पल्सर का मैं इसमें बता दिया। आप जो है ना वो वीडियो देख ले सकते हैं फर्दर फिट करने का। तो 220 का मैं क्या करा, खोल के वॉल ब्रेसिंग करा और एक टिकार बेसिंग करा और इसके गैस किट्स बदला, वाला इंसिल बदला और ये रबर बदला और जो है ना बॉन्ड लगाते हुए फिट करके आपको बताया। मैं समझता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद है तो आप लाइक करो और आपके दोस्तों को शेयर करो। थैंक यू, धन्यवाद।